तो ये देखिए, ये जो हमारे हेड के बॉल है उनमें प्ले आ गई है, जो गाइड है लूज़ हो गई है। और उसको कैसे चेक करना है, ये देखिए। ये देखिए, हाथ से आप हल्के हाथ से भी कर सकते हैं। तो इसकी वजह से गाड़ी टिक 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 प्रॉब्लम कर रही है। एक तो ये हमारा एग्जॉस्ट का जो बॉल है, बिल्कुल बिल्कुल इसमें देखो कंप्रेसर भी नहीं है। ये देखो, कोई कंप्रेसर नहीं है। अब हम देखते हैं इसका एग्जॉस्ट का बॉल, इनलेट वॉल, इसमें भी प्ले आई पड़ी है, देखो। तो इसमें कंप्रेसर देखे तो इसमें कंप्रेसर है। ये देखिए,